हेलो दोस्तों, फैक्ट चार्ट में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे हियरिंग टेस्ट। अगर आप 30 साल से ज़्यादा के हैं तो आप 15,000 हर्ट्ज सुन सकते हैं। अगर आप 40 साल के ऊपर के हैं तो आप 10,000 हर्ट्ज सुन सकते हैं। अगर आप 60 साल के ऊपर से हैं तो आप 8,000 हर्ट्ज सुन सकते हैं। अगर आप 70 साल के ऊपर से हैं तो आप 6,000 हर्ट्ज सुन सकते हैं। इससे आप फ्रिक्वेंसी अपनी पता कर सकते हैं। पर अगर आप 8,000 से कम सुनते हैं तो इसका मतलब आपके बहरे होने की शंका ज़्यादा है। तो आइए वीडियो को चालू करते हैं।